राम राम। आज गली की हालत बहुत खराब थी, इसलिए दिन में 7-8 ग्लास गर्मा गर्म पानी पिया और किए नमक के पानी के गरारे। काली मिर्च और शहद चाटा और अदरक, हल्दी और काली मिर्च का काढ़ा भी पिया। कपड़े से की गले की सिकाई और गर्मा गर्म काली मिर्च की चाय की चुस्कियां भी ली। चलते हैं। जय श्री राम।